आपने बर्ड्स को ऊपर, नीचे या साइड में उड़ते देखा होगा, लेकिन क्या आपने किसी बर्ड को रिवर्स गियर में उड़ते देखा है? हमिंग दुनिया का एकलौता बर्ड है जो बैकवर्ड उड़ सकता है। इसके विंग्स इतने पावरफुल होते हैं कि ये एक सेकंड में 70 बार फ्लैप करते हैं, इसलिए ये हवा में बिल्कुल हेलीकॉप्टर की तरह होवर कर सकता है, और रिवर्स भी। छोटी सी बॉडी, पार फ्लाइंग स्किल्स, फुल वीआईपी मोड में। नेचर का असली हेलीकॉप्टर।